हेलो दिस इज़ डॉक्टर मोहम्मद इरफान और आज हम बात करेंगे कफिंग पे। कफिंग हम खांसी को कहते हैं। एक्सपेल एयर फ्रॉम द लंग्स विद अ सडन शार्प साउंड। तेज़ी आवाज़ के साथ अगर आपके लंग से एक एयर निकल आ जाए, तेज़ आवाज़ के साथ आपके लंग से अगर एक एयर तेज़ आवाज़ के साथ निकल आ जाए तो इसे हम कफिंग कहते हैं। खांसी, सिंपल अल्फाज में आप खांसी उसे कहते हैं। अच्छा, इसकी ट्रीटमेंट क्या है? खांसी की ट्रीटमेंट ये है कि मतलब जो ड्राई कफ है, खुश्क खांसी, उसके लिए हम लेते हैं एसिफाइल सिरप। ये वाला देखो, ड्राई कफ सिरप एसिफाइल लेते हैं। ये वेजी डायलेटर भी है और ड्राई कफ सिरप भी है। अच्छा, ज़ेडेक्स सिरप ये भी हमारे पास ड्राई कफ रिलीफ मतलब तब उसके लिए हम खा सकते हैं खांसी के लिए। अच्छा, कॉफसिल सिरप भी है। कॉफसिल सिरप ये है, ये भी ड्राई कफ सिरप है। मैं आप लोगों को नाम बताता हूँ कि ये सिरप है। अच्छा, प्रोस्पान एक हाई क्वालिटी वाला सिरप है और ये बहुत बेस्ट सिरप है। इसके ज़रिए आपकी खांसी बहुत जल्द ख़त्म हो सकते हैं। इसके बाद हमारे पास आता है एस्कोरेल। एस्कोरेल सिरप भी आप का इस्तेमाल कर सकते हो खांसी के लिए। और जो सबसे बहुत ज़्यादा यूज़ करने वाला कोरेक्स डी है। कोरेक्स डी भी हम खांसी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। देखो यहाँ पे कोरेक्स डी फेजर कंपनी की वजह है। अच्छा, टोरेक्स जो कफ सिरप है, ये भी हम यूज़ कर सकते हैं। ये हमारे पास टोरेक्स कफ सिरप है। अलविदा खांसी को ख़त्म करने के लिए। तो यही सिरप है, आगे अभी कुछ होंगे। इसके बाद हमारे पास है एलेक्स सिरप जो कि ये भी हमारे पास खांसी के लिए होता है। खांसी बहुत जल्द ख़त्म होता है। अच्छा, ये कुछ सिरप थी जो कि खांसी को ख़त्म कर देते हैं, जैसे कि एलेक्स सिरप, टोरेक्स सिरप, कोरेक्स डी सिरप, एस्कोरेल सिरप, प्रोस्पान सिरप, कॉफसिल सिरप, ज़ेडेक्स सिरप और एसिफाइल सिरप। यही सिरप आपकी जो खांसी है वो बहुत जल्द ख़त्म कर सकते हैं। इनमें से कोई एक आप ख़रीद सकते हो और डॉक्टर के हिदायत के मुताबिक आप इस्तेमाल कर सकते हो। अच्छा, इसके साथ हमें खुदा हाफिज़ कहना चाहिए और हमारा चैनल जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच फॉर मोर वीडियो, सब्सक्राइब आवर चैनल।